सत श्री अकाल, मैं हाँ जसवीर ते टीवी पंजाब दे प्रोग्राम पंजाब नाउ च तुहाडा स्वागत है। बेशक कल अद्धे कु दिन तो बाद विधानसभा का इजलास खत्म कर दिता गया ते हुण लड़ाई पहुँचनी है सुप्रीम कोर्ट तक, पर इहदे तो पहला बहुत सारे सवाल बच गए ने, बहुत सारिया चर्चावां हो भी चुकियां ने, पर आपां फोकस करना है कि आखिर कुंवर विजय प्रताप ने जिहड़ा वड्डा हल्ला बोलिया सीगा मुख्यमंत्री भगवंत मान होरां दे उत्ते। मुख्यमंत्री भगवंत मान होरां ने कल विधानसभा दे अंदर या विधानसभा दे बाहर उहदे उत्ते अजे तक कोई जवाब क्यों नहीं दिता, चुप क्यों वट्टी होई आ, कि मामला कसूता आ कि कुंवर विजय प्रताप नूं कुछ कहना या चुप रहना, दोनों हालातों दे विच मुख्यमंत्री भगवंत मान होरां नूं लगता कि नहीं इधरले पासे तुरना थोड़ा जा टेढ़ा हो सकता है, इस करके जिथे बोलन हारी है तिथे चंगी चुप, चुप ही रहना भला। ये थोड़ा जा भेत खोलन की कोशिश करांगे क्योंकि इस बाबत लगातार सवाल भी पूछे जा रहे विरोधी धिरां दे वल्लों। जिक्र SYL नहर दा करांगे क्योंकि एक पासे 1 नवंबर नूं इधर पंजाब च बहस दीआं तैयारियां चलदीआं पईआं, दूजे पासे 2 नवंबर नूं गृह मंत्री अमित शाह होरी हरियाणे दे विच आ रहे ने, और हरियाणे दे विच ਇਹ ਚਰਚਾ ਆ ਕਿ ਮਨੋਹਰ ਲਾਲ ਖੱਟਰ ਹੋਰੀ 1 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਹੀ ਸੱਦਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ 1 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਆਓ ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦਿਵਸ ਆ ਤਾਂ ਉੱਧਰ ਹਰਿਆਣੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣਾ ਦਿਨ ਮਨਾਉਣਾ ਆ ਨਾ, ਅਤੇ ਉਸ ਦਿਨ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ SYL ਨਹਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਚਰਚਾ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਰ ਪਈ, ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਬਹਿਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਹਾਂ ਪੱਖੀ ਰਵੱਈਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ। ਸਾਰੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਪਏ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆਵਾਂਗੇ, ਹੁਣ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ ਹੋਣਗੇ। ਕੇਂਦਰੀ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਭਾਜਪਾ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਨੇ, 24 ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਲਈ ਵੀ ਚਿਹਰਾ ਨੇ, ਪਰ ਕੀ ਇਹ ਚਿਹਰਾ ਬਦਲਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਇਸ ਚਿਹਰੇ ਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਨਵਾਂ ਚਿਹਰਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਹਾਲਾਤਾਂ 'ਚ ਜਦੋਂ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ 2024 ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਹੁਮਤ ਹਾਸਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਂਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਸਹਿਯੋਗੀਆਂ ਤੋਂ ਮਦਦ ਲੈਣੀ ਪੈਂਦੀ ਆ, ਅਲਪਮਤ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਕਿਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਕੱਲਿਆਂ ਦੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਹਾਲਾਤਾਂ 'ਚ ਭਾਜਪਾ ਚਿਹਰਾ ਬਦਲੇਗੀ। ਤਿਆਰੀਆਂ ਚੱਲ ਪਈਆਂ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਫਿਲਮ ਵੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਉਹਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਛੇੜਨਾ। ਸੋ ਤਮਾਮ ਨੁਕਤਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚਰਚਾ ਕਰਨ ਲਈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਰਹਿਣਗੇ ਸੀਨੀਅਰ ਪੱਤਰਕਾਰ ਰਾਜੀਵ ਭਾਸਕਰ ਜੀ। ਭਾਸਕਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਆਇਆਂ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜਸਵੀਰ ਜੀ। ਭਾਸਕਰ ਸਾਹਿਬ, ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਫਿਰ ਕੁੰਵਰ ਵਿਜੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਹੋਰਾਂ ਦਾ ਬਿਆਨ, ਅਤੇ ਉਸ ਬਿਆਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਗਾਤਾਰ ਇੱਕ ਸੁਣ ਸੰਨਾਟਾ, ਔਰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਹੋਰਾਂ ਦਾ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰਤੀਕਿਰਿਆ ਨਾ ਦੇਣਾ, ਇਹ ਕਈ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਸਵਾਲ ਪੈਦਾ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਕੱਲ੍ਹ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਹੋਰੀ ਹੋਣ, ਬਾਕੀ ਲੀਡਰ ਹੋਣ, ਉਹ ਕੁੰਵਰ ਵਿਜੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਵਾਲੇ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਉਭਾਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਪਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਪੂਰੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਕੰਨੀ ਕਤਰਾ ਰਹੀ ਸੀ, ਭਾਵੇਂ ਕਿ ਉਹ ਜਲੰਧਰ ਵਾਲੇ ਸ਼ੀਤਲ ਅੰਗੁਰਾਲ ਅਤੇ ਸੁਸ਼ੀਲ ਰਿੰਕੂ ਵਾਲੇ ਮਾਮਲੇ 'ਤੇ ਤਾਂ ਗੱਲ ਕਹਿਤੀ, ਪਰ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੁੱਪ ਹੀ ਰਹੇ, ਕਾਰਨ ਕੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ? ਦੇਖੋ, ਕਾਰਨ ਤਾਂ ਨਜ਼ਰ ਸਾਫ਼ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਸਪੈਸ਼ਲ ਸੈਸ਼ਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੀ ਮੀਟਿੰਗ ਸੀਗੀ ਉਸ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁੰਵਰ ਵਿਜੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਜਾਣਗੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਗੇ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਖੂੰਡ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ 'ਤੇ ਸੀਗੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਗੱਲ ਪਰ ਕੱਲ੍ਹ ਸੈਸ਼ਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਜਾਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ TV 'ਤੇ ਸੈਸ਼ਨ, ਉਸ ਪੂਰੀ TV ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਨਸ਼ਰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁੰਵਰ ਵਿਜੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਉੱਥੇ ਸੀਗੇ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ ਬਹੁਤਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ, ਪਰ ਕੁੰਵਰ ਵਿਜੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਜੇ ਗੱਲ ਛੇੜੀ ਸੀਗੀ, ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਫੜ ਲਈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੀਤਲ ਅੰਗੁਰਾਲ ਨੇ ਜੀ MP ਸਾਡੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਇਹ ਕਹਿਤਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀਆਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅਗੇਂਸਟ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁਰਾਣੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਡਰੱਗ ਤਸਕਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲੇ ਹੋ, ਦੱਸੋ ਉਹਦਾ ਕੀ ਕਰੀਏ। ਫਿਰ ਤੂੰ ਤਲੰਗ 'ਤੇ ਗੱਲ ਪਹੁੰਚ ਗਈ, 10 ਮਿੰਟ ਸੈਸ਼ਨ ਰੱਦ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਇਹ ਸਾਰੀ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਹ ਸਵਾਲ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਨਜ਼ਰ ਅੰਦਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਔਰ ਉਸ ਸਵਾਲ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਕਾਰਨ, ਕੁੰਵਰ ਵਿਜੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਨੇ ਸਿੱਧਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਭਰੋਸਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ ਗੋਲੀ ਕਾਂਡ ਦੇ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦਵਾਓਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀ ਮਾਰੇ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਿਆਂ ਮਿਲੇਗਾ। ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਨਿਆਂ? ਨਿਆਂ ਤਾਂ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ SIT ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਬਣਾਈ ਹੈ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਦੀ SIT ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜੇ ਗਵਾਹ ਪੇਸ਼ ਹੋਏ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਕਰਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਔਰ
जानबूझ के कुंवर विजय प्रताप उन्होंने एलीगेशन यह भी लाया कि मैं इंसल्ट किया जा रहा है, ह्यूमिलेट किया जा रहा है, इन्ने वे एलीगेशन का मुख्यमंत्री का हजे तक तो कोई जवाब ना देना। हो सकता है कोई दिल्ली तो आया, क्योंकि शीतल अंगराल उन्होंने जब सुशील रिंकू के अगेंस्ट एक बयान दिता से, भावें उस बयान के ना नहीं लिया इतने तो मुख्यमंत्री जी कह के जे एज कुंवर विजय प्रताप उन्होंने पोस्ट पाई थी, किन्ने दिन चुप रहेंगे। कल दे सैशन दे विच कुछ भी नहीं होया, पर ए ते होना चाहिए सी जिन्हों लोग देख रहे थे। हुण बाजवा साहब ने भी क्यों इनसिस्ट नहीं किया इस मुद्दे के उत्ते, एक बार गल छेड़ के उस गल दे उत्ते टिके क्यों नहीं। हाँ नहीं, बहुत सारी गल्लां हुंदियां, कई बार विरोधी धिर वो इस तरीके नाल रूलिंग पार्टी दे नाल अंडरस्टैंडिंग करती है कि भी साडा अक्स भी ना खराब होए तो असी कोई गल छेड़िए भी, भावें वो जवाब हुंदा की है कि जब तुसी किसी नूं घेरना हुंदा है तो एक ही सवाल बार बार पूछ के तुसी किसी नूं मजबूर कर सकते हो हाँ या ना जवाब दो। जिथे तक बाजवा साहब ने तो उस सैशन नूं जिहड़ा एक तरीक नूं डिबेट रखी है उहदे उत्ते उहदे विच जान दी गल विधानसभा दे विच करती, पर कुंवर विजय प्रताप दे उत्ते हुण जसवीर जी मैं भी अगर तुहानूं पुछां कि कुंवर विजय प्रताप उहनां कल दे सैशन दे विच सीगे या नहीं सीगे, क्योंकि मैं नहीं देख पाया किसी भी फ्रेम के कुंवर विजय प्रताप उत्थे सीगे कि नहीं सीगे। जे सीगे तो उन्हां दी मुख्यमंत्री नाल कोई अखां उखां मिली, कोई गल्लां बातां होईआं, कोई मनाउण दी कोशिश भावें मुख्यमंत्री नूं या मुख्यमंत्री कुंवर विजय प्रताप। वैसे किहदीआं किहदीआं अखां मिलीआं, मैनूं नहीं लगदा कि जिन्ना कु मुख्तलिफ जिहा इह इजलास जां इक बैठक सीगी उहदे विच अखां तां मैनूं लगदा कि इत्थे मुख्यमंत्री ते स्पीकर साहब दीआं नहीं मिलीआं। जे अखां मिलीआं हुंदीआं घट्टो घट्ट इक दूजे नूं इह दस्सदे स्पीकर साहब अखां अखां च कह दिंदे भाई मैं लीगल कहता आ इह इजलास रद्द ना करियो, या ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਭਾਈ ਮੈਂ ਰੱਦ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਲੀਗਲ ਨਾ ਕਹੀਓ। ਅੱਖਾਂ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀਆਂ। ਬਿਲਕੁਲ ਹੈ, ਅੱਖਾਂ ਮਿਲਣੀ ਨਾ ਮਿਲਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਔਰ ਲੀਗਲ ਇਲੀਗਲ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਐਸੀ ਸੈਗਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਬਾਰਾ ਕਰਾਂਗੇ, ਪਰ ਕੁੰਵਰ ਵਿਜੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ, ਆਖਿਰ ਇਹ ਚੁੱਪੀ ਕਦੋਂ ਟੁੱਟੇਗੀ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਐਲੀਗੇਸ਼ਨ ਲਾਏ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੇਅਦਬੀਆਂ ਦੇ ਜਾਂ ਗੋਲੀਕਾਂਡ ਦੇ ਵਿਕਟਿਮਸ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਦਿਲਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਕੇ ਇਹ आम आदमी पार्टी सरकार बनाती है, बनवे एम एल ए आते हैं और उस एम एल ए के उत्ते उसी सरकार के उत्ते उन्होंने ही एम एल ए एक आरोप लाते हैं कि तुसी खुर्द पुर्द कर रहे हो और बेनीफिशरीज नू बेनीफिट पहुँचाने की कोशिश कर रहे हो। इदा के वड्डे इल्जामों के उत्ते मुख्यमंत्री का कुछ ना बोलना, पर बोलना तो पड़ेगा, कारण कि कुंवर विजय प्रताप उन्होंने इस तरह की शख्सियत है वो कई बार अपने बयानों बड़े नपे तोले तरीके अगे पेश करते हैं और जब कोई जवाब ना आए तो अगे चल के इस मुद्दे किस तरीके होर पखाना है उन्होंने चंगी तरह पता है। और उन्होंने अपनी उस पोस्ट के एक होर गल बड़ी इंपोर्टेंट की थी कि मैं अपने पैसे तो वकील करके अपने केसां नूं लड़ रहा, जबकि मैं वो एस आई टी की रिपोर्ट या सारी चीज़ें जी की सरकार के नुमाइंदे के तौर पर की, पर हुण मैनूं प्राइवेट तौर पर इन इल्जामों नूं झेलना पै रहा है जिहड़े इल्जाम डेलीबरेटली किसी कॉन्सपिरेसी के तहत उन्होंने खिलाफ लाए जा रहे हैं। यह मुद्दा हजे वड़ेगा, यह मुद्दे के उत्ते बहस होएगी, इस मुद्दे के उत्ते आम आदमी पार्टी का कोई ऑफिशियल बयान कदों किदे क्यों आंदा है यह तो देखना बाकी है, पर कल दी विधानसभा दे विच यह गल नहीं हुई जो होनी चाहिए। बहुत सारिया चीज़ा ने भास्कर साहब, ये एक पहलू यह भी रह जाता है कि ठीक है जो कुछ होना है जिस तरीके होना है वह सरकार ने ही करना है, कुछ जांचा जो चल दया होंगे ने सू लगता होंगे कि हूँ ही हो जा चीज़ा, पर गुंझलदार मामले जिहड़े आ उह अक्सर लंबे खिचे ही जांदे आ। पर सवाल यह रहणगे कि जे वह मामले जिहड़े पंजाब दे मूल नाल जुड़े हुए आ, वह मामले जिन्हां दे विच पंजाब दा विश्वास है जां उह शख्स जिहदे विच पंजाब दा विश्वास है, जे उहदी कई गल नूं तुसीं इग्नोर करोगे तां फिर लोकां दे विच तुहाडा संकेत बेहतर नहीं जाएगा। बिल्कुल, संकेत किदां बेहतर जाएगा, संकेत बेहतर जा ही नहीं सकदा। कुंवर विजय प्रताप होना वो अफसर ने जिन्होंने एस आई टी रिपोर्ट बनाई और पुराने मुख्यमंत्री दे होंदे हुए भावें वह मुख्यमंत्री कुंवर विजय प्रताप उन्होंने रेजिग्नेशन उस वक्त इन एक्सैप्ट नहीं कर रहे थे, पर इन्होंने जिद फड़दे हुए और अपने उन्होंने जोड़े विक्टिम से उन्होंने न्याय दान की दिलाने की गल करते हुए अपनी सरकार ज्वाइन करके एम एल ए बन के हजे तक सफोकेटेड फील होना उन्होंने, वो अपने आप की सरकार या फिर पार्टी की कारगुजारी के उत्ते सीधा सीधा उंगल उठाने के बराबर हैगा। हुण उंगल तो उठ गई, उठी हुई उंगल नूं वापस किदां भेजोगे और उठी हुई उंगल नूं बिठाओगे किदां, यह एक सवाल सरकार के सामने वड्डा सवाल बन के खड़ा है।
बहुत सारिया चीज़ा ने, मतलब जिथे तुसी जवाब देना हुंदा है, जिथे तुहानू लगदा कि तुहाडे सियासी हित पूरे हुंदे आ उत्थे तुसी खुल के बोलदे हो, जिथे लगदा कि नहीं इत्थे नुकसान है तो उत्थे चुप्पी वितार ली जांदी। पर कुंवर विजय प्रताप किन्ना कु चुप रहिंदे आ, क्योंकि पिछला एक रिकॉर्ड ये भी बोलता है कि वह पोस्ट तो पाते आ, बयान तो देंदे आ, उहदे तों बाद एक चुप भी वट लैंदे आ, फिर उडीक करदे आ कि सामने कोई प्रतिक्रिया आउंदी है या नहीं आउंदी। अज भी तो ठीक नहीं आउंदी है, तो नवी पोस्ट, नवा बयान, हुण वड्डा बयान देण तों बाद कुंवर विजय प्रताप उडीक करदे आ कि मुख्यमंत्री भगवंत मान होरी इहदे उत्ते कोई स्पष्टीकरण देण, या फिर वह कोई नवा बयान, कोई नवी पोस्ट पा के होर गल जिहड़ी आ उह अगां तोड़दे आ, इहदा भी इंतजार रहेगा। पर जिस तरीके हरियाणे दे विच अमित शाह होरां दी आमद हो रही है, तो पंजाब दे विच 1 नवंबर की बहस दीआं तैयारियां कीतीआं जा रहीआं ने, जिक्र तां इहदा भी करना बणदा है। निक्के जिन्ने विराम तो बाद, ब्रेक तो बाद तुहाडा स्वागत है। कल दे विधानसभा दे इजलास दे दरमियान ही कुछ चुनौतियां निकलदीआं मुख्यमंत्री भगवंत मान होरां दे वल्लों, आ जी ओह 1 नवंबर नूं चुनौती प्रवान की जाती है प्रताप सिंह बाजवा वालों, आवेंगे। हुण भास्कर साहब ये भी कहते हैं कि सुनील जाखड़ होरां ने भी कहता कि मैं भी आवांगा। भास्कर साहब वो जिहड़ियां शर्तां रखियां सी उहदे विचों कोई भी शर्त अजे तक मुख्यमंत्री भगवंत मान होरां ने जां सरकार ने पूरी नहीं की, ना तो पैनल वाले बंदियां दे उत्ते ना तो कोई मोहर लाई है, डॉक्टर धर्मवीर गांधी, कंवर संधु या फिर HS फूलका, ना वो थां सुनील जाखड़ के कहण के मुताबिक कि आ नहीं चाहिए, मैं अबोर चाण के बहस करोगे तो आप बहस कर लाँगे, ना तो वो चीज़ा हुई ने। तो फिर सहमतियां कला इस करके दिखाई ने कि एक प्रैशर बिल्ड हो रहा है कि लोग कहे भज गए, या सहमतियां इस करके दिखाई कि हुण देखी जाऊ जो कुछ होगा, जे इत्थे नहीं तो उत्थे तो गल कहनी कहनी है। देखो बहस के मुद्दे के उत्ते जदों तो भगवंत मान मुख्यमंत्री उन्होंने यह चुनौती पहले चुनौती के रूप में दी गई है, ट्विटर से उन्होंने स्टेटमेंट थी, अगले दिन ही कहा कि मेरी चुनौती नहीं है, तो एक उदा ही गल हैगी कि आप बहस करिए, फिर पोतड़े खोलन की गल्ला हुई और उस तो बाद पहले सुनील जाखड़ उन्हों का इस बहस तो इनकार करना कि कोई फायदा नहीं है इस बहस करना। प्रताप सिंह बाजवा उन्हों का हाँ ना कल फाइनली हाँ उन्होंने करती जी, उस तो बाद सुखबीर सिंह बादल उन्होंने यह कहना कि मैं तो केजरीवाल साहब नाल बहस करूंगा, तुहाडे कोल ते पल्ले पल्ले अले पल्ले ही कुछ नहीं हैगा। और विधानसभा दे विच भी जब कल SYL का जिक्र होया तो हरपाल चीमा उन्होंने अपने वो अटैक जिहड़े 1 तरीक वास्ते बचा के रखे होणगे, जिन्हां गल्लां दे उत्ते मुख्यमंत्री ने ट्वीट छड्डिया सीगा वो सारी गल्लां कल विधानसभा दे विच कहती, पर कई गल्लां दा कोई मोल उत्थे पिया नहीं, मुल इस करके नहीं पिया। ये भी तो होना है ना कि चीमा साहब नूं पता नहीं उत्थे बोलन देना जां नहीं बोलना, बहस तो मुख्यमंत्री ने करनी है, वो कहिंदे हुणे फिर मैं, क्योंकि सैकंड पावर इस वेले सरकार च चीमा हो रही है ना। जिस तरीके नाल कल सैशन बुला के बाद चो उस सैशन नूं उस सैशन दे स्पीकर दे राही लीगल करार दिता, और बाद चो यह कह के कि आपां इह सैशन दे विच कोई बिल इस करके पेश नहीं करना, बिल पेश करके आपां उत्थे कोई बिल इकट्ठे करते रहिए फायदा नहीं, आपां इस सैशन नूं ही लीगल करा के कंटिन्यू करांगे। 30 तरीक नूं 30 अक्टूबर नूं असीं जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट, तो 15 मिनट के अपने पक्ष फैसला लैके आपां आ जाना है। इन्हां सारी गल्लां दे वास्ते सैशन बुलाउण दी लोड़ सी। हुण डिबेट जिहड़ी बुलाई है, कितें डिबेट भी दा हशर इदां ही ना होए, डिबेट बुलाई ते है पर डिबेट दा रंग रूप स्वरूप की होएगा वो एक हजूम आम आदमी पार्टी दे वर्करां दा लीडरां दा ही होएगा, या फिर सारी पार्टियां नूं जिद्दां दा सुझाव प्रताप सिंह बाजवा उन्होंने पिछले दिनों दे विच दित्ता सीगा कि भी इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करके समा भी ते ओ जिहड़े समर्थक भी ओ सारी चीज़ां हो हल्ला उत्थे हो गया, तो उहदा फायदा कोई है नहीं। मैनूं इह लगदा है कि चलो उस डिबेट दे विच होएगा कड्ढन पाण नूं की है, सोल्यूशन निकलेगा कि नहीं निकलेगा, सारी पार्टियां एक्सपोज हो जाणगी या सारी पार्टियां अपने आप नूं एक्सपोज होण तों बचाउण दे विच कामयाब हो जाणगी, इह ते हजे तक गल्लां निकल के आई हैं। पर एना समागम एना डिबेटा दे राही कोई हल निकलूगा एदे उत्ते हजे भी डाउट है, और जद तक किसी हल दे मुद्दे दे उत्ते सारी अप पोलिटिकल पार्टियां खास करके पंजाब दे यूनिट जे एकजुट हो जाते हैं तो वाकई है अपनी डिबेट का मकसद पूरा हो जाता है, जिदी आस घट है पर आस रखनी कोई गल औखी भी नहीं। पर जिस तरीके अकाली दल बाहर रह गया, अजे तक अकाली दल वालों कोई सहमति आई नहीं, वो ना दे उत्ते टिके हुए आ। जाखड़ साहब ना हाँ कहना ये भी थोड़ा हैरानी को कि पहला साफ ना हूँ हाँ, प्रताप सिंह बाजवा होरी तो चलो जको तको च है सी, उन्होंने ना नहीं की सी,
पर हाँ भी उस तरीके की निकल के नहीं आई सी प्रताप सिंह बाजवा होर की तो हाँ ही मन के चलते ना पहला जाखड़ साहब उन्होंने ना की तो हाँ करती अजे तक सुखबीर बादल हो रही ये तो कुछ नहीं बोलते नजर आ रहे सुखबीर बादल ने कि मैं मेरा लैवल केजरीवाल है ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲੇ ਪੱਲੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਕੋਈ ਪਾਵਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਰੀਅਲ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਤੋਂ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਪਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਉਹਨਾਂ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਇਸ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ ਕੱਚੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦ ਅਗਲੇ ਪਾਸਿਓਂ ਸਰਕਾਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸਿਓਂ ਇਹ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਤਾ ਅਤੇ ਚੌਧਰੀ ਦੇਵੀ ਲਾਲ ਦੀ ਦੋਸਤੀ ਦੇ ਕਾਰਨ ਇਸ ਵੇਲ ਕਨਾਲ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਬਣਿਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਤੇ ਉਸ ਮੁੱਦੇ ਦਾ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਆਪਣੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ੋਰ ਜ਼ਰੂਰ ਪਾ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕਿ ਐਸ ਵਾਈ ਐਲ ਕਨਾਲ ਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਭਾਵੇਂ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਨੇ 1 ਕਰੋੜ ਦਾ ਚੈੱਕ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਪਰ ਪਟੀਸ਼ਨ ਵੀ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਈ ਸੀ ਔਰ ਬਾਅਦ 'ਚੋਂ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦਰਬਾਰਾ ਸਿੰਘ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਸੀਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਪਟੀਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਤੋਂ ਵਿਦਡਰਾਅ ਕੀਤਾ ਜੇ ਉਹ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਤੋਂ ਉਹ ਪਟੀਸ਼ਨ ਵਿਦਡਰਾਅ ਨਾ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਅੱਜ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਐਸ ਵਾਈ ਐਲ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਔਰ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਲਤਾੜਾਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਉਹ ਲਤਾੜਾਂ ਵੀ ਨਾ ਪੈਂਦੀਆਂ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਪੱਖ ਪੂਰੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਭੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਪਰ ਹਾਂ ਹੁਣ ਗੱਲ ਜਦ ਉਹ ਡਿਗਰੀ ਉਹ ਮੰਗ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਰਜਿਸਟਰੀ ਗੁੜਗਾਵਾਂ ਵਾਲੇ ਹੋਟਲ ਦੀ ਸੁਖ ਵਿਲਾਸ ਦੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਤਾਂ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਵੀ ਆਪਣੇ ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਤੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਵੱਡੇ ਵੱਡਿਆਂ ਦੀ ਜਦੋਂ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਕਿ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਾਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹੀ ਹੋ ਇਕੱਲੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੈਵਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਇਹੀ ਦੱਸ ਦਿਓ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਹੈਗੇ ਹੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣੇ ਹੋ ਉਹ ਮੈਂ ਵੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਹਾਂ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਵੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਡਿਪਟੀ CM ਰਹੇ ਹੋ CM ਨਹੀਂ ਬਣੇ ਅਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਲੈਵਲ ਦੇਖਣਾ ਫਿਰ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੁਣ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਉਹ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਕਹਿ ਦੇਣਗੇ ਜੀ ਮੈਂ ਕਾਂਗਰਸ ਨਾਲ ਬਹਿਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਭਾਜਪਾ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਗੇ ਮੋਦੀ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਐਕਸਕਿਊਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਐਕਸਕਿਊਜ਼ ਆਉਣਾ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹੁਣ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤਰਕ ਦੇ ਬੇਸ 'ਤੇ ਗੱਲ ਔਰ ਕੋਈ ਵੀ ਵਿਅਕਤੀ ਤਰਕ ਬੇਸਡ ਗੱਲ ਕਰੇਗਾ ਤਾਂ ਉਹ ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੀ ਕਰੇਗਾ ਔਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੀ ਸਹੀ ਹੈ ਪਰ ਇੱਥੇ ਰਾਜਨੀਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਤਰਕ ਕੌਣ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਲੈਵਲ ਕੌਣ ਸੈੱਟ ਕਰਦਾ ਹੈ ਆਪਣਾ ਲੈਵਲ ਆਪ ਹੀ ਸੈੱਟ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਲੈਵਲ ਕਦੀ ਵਧਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਦੀ ਘਟਾ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ ਸੈੱਟ ਦੇ ਆ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਇਹ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਬਿਆਨ ਨੇ ਹਜੇ ਤੱਕ ਤਾਂ ਉਸ ਡਿਬੇਟ ਦਾ ਬਣਨਾ ਕੀ ਹੈ ਉਸ ਡਿਬੇਟ ਤੋਂ ਕੱਢਣਾ ਕੀ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਸਾਬਿਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਇਆ ਪਰ ਡਿਬੇਟ 'ਚ ਹੋਏਗੀ ਇਹ ਇੱਕ ਮਸਾਲੇਦਾਰ ਖਬਰ ਦੇ ਰੂਪ 'ਚ ਅੱਗੇ ਜ਼ਰੂਰ ਵਧ ਰਹੀ ਹੈ ਫਿਲਹਾਲ ਪਰ ਉਸ ਡਿਬੇਟ ਤੋਂ ਸੂਬੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏਗਾ ਸੂਬੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਸਾਰੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਕਿ SYL ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਡਬਲ ਸਟੈਂਡਰਡ ਅਪਣਾਉਂਦੀਆਂ ਇਨਕਲੂਡਿੰਗ ਸਰਕਾਰੀ ਪਾਰਟੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਕਿ ਉਹ ਵਾਕਈ ਆਪਣੀ ਉਸ ਇਮੇਜ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸੁਧਾਰ ਪਾਉਣਗੇ ਕਿ ਉਹ ਕਹਿ ਦੇਣਗੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਯੂਨਿਟ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਯੂਨਿਟ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਹੋਏ ਭਾਜਪਾ ਦਾ ਹੋਏ ਜਾਂ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਹੋਏ ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਹਰਿਆਣਾ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣਗੇ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਜੈਸੇ ਥੇ ਜਿੱਦਾਂ ਫੌਜੀ ਆਪਾਂ NCC ਦੀ ਪਰੇਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਸਾਵਧਾਨ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੈਸੇ ਥੇ ਇੱਕ ਆਉਂਦਾ ਅਤੇ ਜੈਸੇ ਥੇ ਉੱਦਾਂ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਹੁਣ SYL ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਹੁਣ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਕੋਲ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਹੀ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸਾਡਾ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤਾਊ ਜੀ ਰਹੇ ਨਹੀਂ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਚੌਟਾਲਾ ਪਰਿਵਾਰ ਉਹ ਇੰਨਾ ਕੁ ਬਿਖਰਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਵੀ ਹੁਣ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੋਸਤੀ ਹੋ ਜਾਏ ਇਹ ਖੁਦ ਹੀ ਪਾਵਰ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਪਾਵਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੇਅਰ ਜਾਂ ਇੰਜੋਏ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਰੂਪ 'ਚ ਅੱਗੇ ਵਧੇਗੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪੋਤੜੇ ਖੋਲਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਜ਼ਰ ਆ ਜਾਏ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਉਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਆ ਜਾਏ ਪਰ ਬਿਹਤਰ ਇਹ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਕੋਈ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਸਾਰੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਆਂ ਲੱਭ ਕੇ ਅੱਗੇ ਵਧੇ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਟਕਰਾਵ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੇ ਕੇਂਦਰ ਦੀ ਵਾਕਈ 1 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਟੀਮ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਸਰਵੇ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਰੋਕ ਸਕਦੀ ਅਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਨਹੀਂ ਦੇਗੀ ਇਹ ਸਾਰੀ ਗੱਲਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਨੂਰਾ ਕੁਸ਼ਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਵਿਰੋਧ ਕਰਾਂਗੇ ਵਿਰੋਧ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਔਰ ਜਦ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਫੈਡਰਲ ਸਟਰਕਚਰ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਔਰ ਅਕਸਰ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਸਿਆਣਾ ਲੀਡਰ ਹੋਏ ਉਹ ਇਹ ਗੱਲ ਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਅੰਤਿਮ ਫੈਸਲਾ ਹੈ ਔਰ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਫੁੱਲ ਚੜਾਵਾਂਗੇ ਜੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਲੜਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਕੁ
कॉन्स्टिट्यूशनल तो किन्ना को डेमोक्रेटिक कह सकते हो, यदा अंदाजा तुहानू आप ही सैल्फ असैसमेंट दे राही लाना पएगा। मतलब सीधी जी गल तो यह है कि साढ़े इधर ना बहस वाले पासे नू गल्लां तुरता रही ने, पर असल दे विच ओ बहस की होएगी, किवें होएगी या नतीजे की निकलणगे इहदे बारे कुछ नहीं पता, उहदे ते नज़र रखांगे। पर पैरलल देखो संजीदगी किन्नी पैरलल, साढ़े इधर सिर्फ चुनौतियां तक गल सीमित है। हरियाणे दे विच गृह मंत्री अमित शाह होरां नू सद्दा दिता जा रहा सी 1 नवंबर नू कि तुसीं आओ 1 नवंबर नू, लोड़ है हुण 2 नवंबर नू आ रहे ने। पर इस सब दे विच SYL नहर की चर्चा भी चल रही है। उधर हरियाणे च की कुछ हो रहा जिक्र छेड़दे आ विराम तो बाद। ब्रेक तो बाद तुहाडा स्वागत है। गृहमंत्री अमित शाह होरां दी फेरी हैगी है हरियाणे दी 2 नवंबर की। खबरां तां इह कहिंदियां ने कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर होरी चाहुंदे सीगे 1 नवंबर नूं आओ, सूबे का स्थापना दिवस मनाया जाना। इधर असी 1 नवंबर पंजाब दिवस के मौके पर एक दूजे दियां लत्तां खिंचण की गल करदे पए, उधर मनोहर लाल खट्टर होरी 1 दिसंबर के उत्ते SYL नहर ते केंद्र वालों कोई भरोसा लैण की तैयारी सी। वह गल वक्री है कि 1 नवंबर मिलिया ही नहीं। गृहमंत्री ने मसरूफियत पहला होंगी, कुछ प्रोग्राम पहला भी होंगे आ, वह संभव नहीं हो पाता, वह हुण आउणगे 2 नवंबर। पर इधर मनोहर लाल खट्टर होरां दी पूरी तैयारी है कि 2 नवंबर नूं भी SYL नहर ते कोई ना कोई चर्चा छेड़ी जाए और उहदे उत्ते गृहमंत्री अमित शाह होरी भी कुछ ना कुछ जरूर बोलण। भास्कर साहब, एक तो गृहमंत्री होरां लई इह भी दिक्कत रहेगी ना कि जे उत्थे हरियाणे च कुछ SYL नहर नूं लैके बोल दिता, इधर पंजाब दी BJP जो हैगी है ना उहदे लई भी दिक्कतां खड़ियां होणगे। पर वड्डी गल इह जरूर रहेगी कि उहनां दी कोशिश होएगी कि उत्थे कुछ ना कुछ इहो जिहा होवे जिहदे नाल हरियाणा दा जिहड़ा आम आदमी पार्टी का लीडरशिप का रवैया है घट्टो घट उहदे ते सवाल जरूर लगे कि तुसी हरियाणे दे पक्ष हो जां पंजाब दे पक्ष हो, और जे उधरली हाँ हुंदी है पंजाब वाले लोग फसण, जे पंजाब वाले पक्ष चाहुंदी है तो हरियाणे च आम आदमी पार्टी फसे। देखो BJP की स्थिति खास करके SYL के मुद्दे के उत्ते स्पष्ट है, भावें जाखड़ साहब यह गल कहिंदे ने बूंद पानी नहीं देवांगे, पर हरियाणे के लीडरां दे नाल यह विवाद जब केंद्रीय लीडरशिप के नाल सांझा हुंदा है तो यह साफ इंडीकेशन मिलते हैं कि केंद्र की लीडरशिप हरियाणे नाल खड़ी है जी। और जब भी इस मुद्दे के उत्ते हरियाणे ते पंजाब के मुख्यमंत्री आपस में बहस करते हुए नज़र आते हैं तो उत्थे जिहड़े जल शक्ति मंत्री गजेंद्र शेखावत उन्हां भी हरियाणा के पक्ष नज़र आते थे, और नॉर्दर्न जोनल काउंसिल की मीटिंग जिहड़ी जयपुर के 9 जुलाई लास्ट में हुई थी उहदे विच भी हरियाणा की मंगां नूं तुरंत अमित शाह उन्होंने हाँ करता सी, इत्थे तक कि वखरे विधानसभा दे वास्ते जमीन देन दी गल्ला सिखर ते पहुँच गई सी। सिविल रूल सेंट्रल गवर्नमेंट इंपलाइज वास्ते वाले रूल वो चंडीगढ़ दे विच इंप्लीमेंट होणगे, यह भी फैसला होम मिनिस्टर अमित शाह की मौजूदगी दे विच लिता गया सी। यानी जब मुद्दा किसी भी इस तरीके के विवाद का हुंदा जिहड़ा हरियाणा ते पंजाब दे विच है उहदे विच अमित शाह उन्हां हुण नरेंद्र मोदी उन्हां बतौर प्रधानमंत्री ते अपनी स्थिति नूं इन्ना सही तरीके नाल स्पष्ट नहीं कर सकते क्योंकि कई बार कॉन्स्टिट्यूशनल मजबूरी होंदी है, लेकिन अमित शाह उन्होंने कभी भी हरियाणा के पक्ष पूरन तो इनकार या एतराज़ नहीं किया। जब 1 नवंबर नूं करनाल दे विच होणगे अपने अमित शाह जी तो उत्थे कोई ना कोई गल जरूर होएगी, दूजे दलों वास्ते सवाल अपना जवाब दिते बगैर सवालों नूं वड्डे करना वो पॉलिटिशियंस और खास करके अमित शाह जी वर्गे सूझवान पॉलिटिशियंस नूं चंगी तरह आंदा है, वो सवाल खड़े करके जरूर जाणगे पर सवाल जवाब नहीं होणगे उस दिन, और उन्हां सवालों के जवाब दूजे पॉलिटिकल पार्टीज किदां देंदी है यह भी एक सवाल के रूप में अगे जाएगा। पर हाँ, हरियाणा के भी अगले साल इलैक्शन है, लोक सभा इलैक्शन के नाल यह पूरी कंसो है सानू कि हरियाणा के भी इलैक्शन होने हैं, उहदे विच डबल इंजन की सरकार वास्ते भाजपा इदां दा जरूर कुछ करेगी जिहदे विच ओह हरियाणा के लोगों के पक्ष च नज़र आए, पर ओह पंजाब दे विच उहनां दा स्टेक फिलहाल बहुत ज़्यादा नहीं हैगा। स्टेक वो बनाना चाहते ने पर हजे तक सिर्फ 2 सीटां दे राही वो विधानसभा दे विच अपनी एंट्री बना रहे हैं। अज तक उन्होंने टोटल अकाली दल BJP अलायंस दे विच सिर्फ 23 सीटां लड़ी हैं और 23 विचों जब कभी मैक्सीमम जीती है तो 19 जीती हैं। ਇਦਾਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ BJP ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਿੱਤਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤੀ ਪਰਵਾਹ ਕਰੀ ਲੱਗਦਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ,
पर हरियाणा के लोगों को खुश करने वास्ते अपनी तीजी बार सरकार बनाने की कोशिशों दौरान वो हरियाणा के पक्ष में कोई ना कोई बयान दे सकता। बहुत सारिया गल्लां ने, वड्डी गल यह भी है कि हरियाणा के पक्ष के जे अमित शाह होरी बयान देंदे आ ते उहदे तों बाद हालात किहो जाणगे, स्थितियां की 1 नवंबर की बहस जिहड़ी है पंजाब की वह 2 नवंबर की रैली के बोलती नज़र आएगी हरियाणे। सवाल तो यह भी रहेगा भास्कर साहब कि असी पंजाब दे विच की कर रहे हैं पानिया के मामलों च, साडी पॉलिटिक्स कित्थे खड़ी है, हरियाणे की पॉलिटिक्स कित्थे खड़ी है, वह भावें उत्थों की कांग्रेस है, भावें उत्थों की आम आदमी पार्टी है, भावें उत्थों की भारतीय जनता पार्टी, तिन्ने पार्टियां की कितने टंग खिचाई तो नज़र आती एक दूजे के पानिया के मामले नहीं नज़र आती, वह वक्रे वक्रे तो भावें तुरद अपना टंग नहीं खिंचते, साढ़े इधर लत्त खिंचन तैयार है एक दूजे के, तू किया आ किया इदा कि हो गया उदा, साढ़े इतने किसी होर पासे लड़ाई चलती पी। तुम यह देखो कि यह डिबेट का आइडिया आया कितों, मैनू यह लगता है कि शायद भगवंत मान उन्होंने यह साड़ी डिबेट देखने तो बाद ही आइडिया आया हो, असी ही अपने प्रोग्राम के गल कही सी। वैसे तो साडा सजैशन ऐसा कि बीजेपी के हरियाणे के लीडर और पंजाब के लीडर एक कमरे च बंद करके फैसला करके बाहर आने के बारे कहो और दोनों एक ज्वाइंट स्टेटमेंट देन कि भी एदा हल की है, और इदा के सारी पोलीटल पार्टियां दोनों सूबे के यूनिट न बंद करके 10 मिनट अद्धा घंटा जिन्ना लेना चाहते हैं बाद चो फैसला लैके आन कि साडा स्टैंड है, उस तो बाद अगे डिबेट वाली साइड बढ़ना चाहिए सी, पर डिबेट तो करा रहे हैं। हुण तुसीं इह देखो कि 1 तरीक नूं डिबेट उच होएगा कि बोतले खोले जाएंगे, सजैशन सोल्यूशन हर पोलीटिकल पार्टी ने, बल्कि सरकार के 2 मंत्रियों ने तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर भी ना मनन की गलती कर दी, गलती इस करके कि कंटैम्प्ट ऑफ कोर्ट बनता है क्योंकि सरकारी पद्धर के उत्ते सुप्रीम कोर्ट के हुक्मों इंप्लीमेंट ना होने की गल करना अपने आप में कंटैम्प्ट ऑफ कोर्ट हैगा है। पर हुण करिए कि बयान देना पैना है, मजबूरी है, पंजाबी नाराज़ हो जाते हैं हरियाणा के जाके, हुण संदीप पाठक उन्होंने की बयान दिता, उन्होंने गल बड़ी सियानी की थी, सियानी अपनी तरफों इस करके की थी, हरियाणे को हरियाणे का पानी मिले, पंजाब को पंजाब का मिले, सबको सबका हक मिले, सबका भला सरबत का भला, लेकिन वो उत्ते भी पंजाब दे विच कंट्रोवर्सी हो गई भी संदीप पाठक नूं कढ़ो कारण कि इन्हें हरियाणे नूं पानी देने की गल कित्थे कीती, उन्हें इस करके नहीं है विवाद भास्कर साहब कि उन्हें हरियाणे नूं पानी देने की गल कीती, विवाद इस करके आ कि वह राज्यसभा का मैंबर किहड़े पासों आ, संदीप पाठक राज्यसभा का मैंबर ना हुंदा, संदीप पाठक सिर्फ संगठन का जनरल सकत्तर हुंदा, इन्ना विवाद होना ही नहीं सी। हुण कांग्रेस की जिहड़ी लीडरशिप हरियाणे के पक्ष च दिंदी आ उह पंजाब च कोई अहुदा नहीं लै रही, उहदे अहुदे हरियाणे दे विच है, नहीं तुहाडा सवाल बिल्कुल जायज़ है, उह क्योंकि पंजाब दे राज्यसभा दे मैंबर है, इस करके उहनां दे सवाल उठदा कि तुसीं चुणे किधरों गए। देखो यह सवाल तो उठना ही सीगा जब यह 7 मैंबर बनाए थे, हुण 7 दे विचों SYL दे मुद्दे दे उत्ते सिर्फ संदीप पाठक का ही बयान सुनिया, बाकी 7 का कोई बयान सुनिया है, उन्होंने कभी पंजाब के हक च बयान दिता है? सत्ता चो बहुते तो बोलते नहीं कभी, दसो यूनीवर्सिटी वाला बोलता, कोई लुधियाने वाला इंडस्ट्रियलिस्ट बोलता, हरभजन सिंह भी कितने जो चूंडी चांडी वड्डी जाती है तो उदों ही बोलता, जे बोलनगे तो की बोलनगे, उन्होंने यह सवाल नहीं पुछते। हुण कांग्रेसियों नूं पुछो कि भाई तुसीं इन्हां MP-ਆਂ तो क्यों नहीं सवाल पुछते भी तुसीं पंजाब दे वास्ते SYL दे मुद्दे दे उत्ते पार्लीमेंट दे अंदर पार्लीमेंट दे बाहर कोई आवाज़ उठाई? पर वो पुछन क्यों? क्योंकि आप जिदे शीशे दे घर होंदे कहिंदे दूजिआं ते पत्थर नहीं सुट्टदे, ते इत्थे ते शीशे दे घरां दा एक पूरी कलोनी वसी होई है और हर कोई शीशे दे घर च ही रह रहा है, ते पत्थर सुट्टन तो भी आवाज़ नहीं आंदे, जद अपने ते वजदा है फिर तू तू मैं वाली गल आ जांदी। मतलब कुल मिला के यही है कि हरियाणा SYL नूं नहर नूं लैके किस तरीके नाल कदम बढ़ा रहा ते साडे इत्थे पॉलिटिक्स केस पासे वल जांदी पई है, हालांकि राइपेरियन सिद्धांत जिहड़ा नुकसान हुंदा इहनां पाणियां दा करके जिहड़े होर फैसले लै गए केंद्र दी सरकार दे वल्लों जिहड़े वादे कीते गए सी पंजाब नाल उहनां दी भी चर्चा वार वार हुंदी है, पर साडी पॉलिटिक्स शायद हुण शिद्दत नाल उंज लड़ाई लड़न दी फिराक च नज़र नहीं आउंदी, हाँ एक दूजे दे उत्ते उंगल जरूर धरी जा रही है, पर इहदा नफा हो पाएगा? खैर देखते हैं। उधर केंद्रीय लीडरशिप दे विच केंद्र दे विच 24 दीआं चोणां नूं लैके एक नवीं सुग बुगाहट चलदी पई है कि जे भारतीय जनता पार्टी अगली बार फिर सत्ता चाहुंदी पर सत्ता च इस तरीके नाल आउंदी है 272 सीटां कल्ली भाजपा हासिल नहीं कर पाउंदी, NDA हासिल करदा है ते भाजपा दीआं सीटां रह जांदियां 230 240 तां फिर प्रधानमंत्री मोदी होरी नहीं होणगे,
चेहरा बदलिया जाएगा। क्यों किवें ते किस तरीके नाल जिक्र छेड़दे आ विराम तो बाद। ब्रेक तो बाद तुहाडा स्वागत है। जिक्र हुण थोड़ा राष्ट्रीय पॉलिटिक्स का भी कर लैंदे आ क्योंकि चर्चा चलती है। नितिन गडकरी पंजाब च गेड़ा की मार के गया, गडकरी के बारे चर्चा ही बड़ी हो रही है, पंजाब च भी हो रही है तो राष्ट्रीय पद्धर से भी हो रही है। और चर्चा कली इस तरीके ना नहीं हो रही, खबरां तो यह भी है नितिन गडकरी के उत्ते बनी है एक फिल्म, बहुत छेती वो फिल्म रिलीज़ की जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरां दे उत्ते भी फिल्म बनी सी 19 तो पहला, विवेक ओबराय ने उन्हां दा किरदार निभाया सीगा। फिल्म चली नहीं चली वो गल्लां वक्खरियां, पर उस फिल्म नूं इस नज़रिए नाल देखा गया कि प्रमोशन का एक तरीका आ। भास्कर साहब मान लीए फिर नितिन गडकरी की भी प्रमोशन हो रही है जब प्रमोट करने की तैयारी चलती पी आ कि फिल्म आऊगी चेहरा होर लोगों जाएगा तो कल जे कि लोड़ पैंदी है तो पी एम बदलना भी पैंदा आ तो साढ़े को ऑप्शन बेहतर हैगी है। 2014 2019 तो हूँ 2024 2014 के जिस तरीके नरेंद्र मोदी उन्हों की बतौर प्रधानमंत्री कैंडीडेट बीजेपी के लॉन्चिंग होंगी है, बिल्कुल ठीक कह रहे हो। उस तो पहले भी एक फिल्म रिलीज़ होंगी थी और उस तो बाद क्योंकि मैं उन्होंने दिनों के मैं चंगी तरह याद है उन्हों की लॉन्चिंग उन्हों की कैंपेन में जब तुम देखते थे तो लोग आले दुआले वो वड्डी वड्डी स्क्रीनों के उत्ते मार्केटों के उत्ते लगे होंगे थे और मोदी आ गए दिल्ली इदा का गाँव चलता से और इदा कोई हीरो की एंट्री हो रही थी उदा होंगी थी और उस तो बाद मोदी जी बन गए प्रधानमंत्री 2019 के भावें चौकीदार चोर है दे नारे दे राही राहुल गांधी उन्होंने एक एडवर्स कैंपेन किया रफाल की गल्ला हुई पर नरेंद्र मोदी उन्होंने पार्टी की NDA की सीटा पिछली बार तो भी वध गई हूँ खड़ी है 2024 की 2024 के 2014 फिर 19 वो जादू नरेंद्र मोदी उन्हें चला पाएंगे। हूँ पांच सूबे चोना है इन्होंने पांच सूबे की इलेक्शन दे कोई भी किसी भी जगह तो यह गल नहीं आ रही कि नरेंद्र मोदी उन्हें भावें प्रधानमंत्री बतौर और एक चिट्ठी लिखते हैं MP के वोटर कि मैनू डायरैक्ट वोट दो, शिवराज चौहान नुआ दो मैनू नहीं पता, लेकिन जो मैनू वोट दोगे तो मैं थोड़ी काया पलट दूंगा, थोड़े सूबे की काया अगे ही पलटी हुई है फलाना ये वो सारी गल्लां कीती। राजस्थान के उन्होंने अपने हाथ च कमान लीती हुई है, वसुंधरा राजे सिंधिया उन्हें किस तरीके इग्नोर की जा रही है और उदा खमियाजा किस तरीके नाल होएगा एदा ठीकरा भी नरेंद्र मोदी उन्होंने उत्ते फुट सकता है कारण कि उन्होंने हाथ कमान है। जे इलेक्शन इन्हां पांच सूबियां दे विच BJP हार गई, हालांकि BJP दे बारे च ना कहिंदे कि भी नहीं मोदी है ये मुमकिन है, मतलब मोदी है तो मुमकिन है यह एक नारा जिहड़ा BJP दे लीडरां ने ही अगे चल के दिता सीगा, अज वह नारा फिक्का पैंदा होया नज़र आ रहा है। और दूजे पासे जब असी नितिन गडकरी जिन्हां दी गल तुसीं करके हटे हो पिछले 6 महीनों के नितिन गडकरी उन्होंने वीडियो कट लो, उन्हां दी परसनैलिटी डिवेलपमेंट की एक बड़ी जबरदस्त एक कैंपेन कह लो या वो अपने आप भी कर रहे हैं क्योंकि जब वो किसी महाराष्ट्र के मीटिंग नूं संबोधित कर रहे होंगे ने कहिंदे ने मैं लिख के दे रहा हूँ ना मैं पोस्टर लगाऊंगा ना मैं चाय पिलाऊंगा ना मैं कोई भी पैसे खर्चूंगा ना मैं वोट मांगूंगा, लोगों ने मेरे को वोट देने हैं तो दे दें, मैं तब वोट लूँगा, मैं किसी से वोट नहीं मांगूंगा। इन्नी वड्डी गल तो केजरीवाल उन्होंने भी नहीं कही सी, उन्होंने अपने दिल्ली की असेंबली इलेक्शन दे जे मैंने काम किया है तो मैंने वोट दो जे नहीं किया तो ना दो, इन्नी दी गल दा इन्ना को असर होया सीगा कि लोगों ने भर भर के वोटा केजरीवाल उन्होंने पाई तो 3 बार सरकार बना ली। हुण नितिन गडकरी उन्होंने यह चाल है यह स्ट्रैटेजी है, लेकिन नितिन गडकरी की लोकप्रियता लोगों के बढ़ती हुई असी आप महसूस की है। हुण एक फिल्म आ रही है उन्होंने उत्ते, तुसी फिल्म का जिक्र किया 2014 तो पहले नरेंद्र मोदी उन्होंने उत्ते आई थी, हुण नितिन गडकरी उन्होंने उत्ते कल ट्रेलर रिलीज़ होया 27 अक्टूबर वो फिल्म रिलीज़ हो रही है, वो आटोबायोपिक जिहड़े गडकरी साहब की होएगी कि संघ ने निर्णय कर लिया कि अगले प्रधानमंत्री वजों जे इन्हां पांच सूबे एडवर्स रिजल्ट आते हैं तो वह प्रधानमंत्री का चेहरा बदलिया जा सकता है। यह गल्लां BJP के अंदरूनी सर्कल के उत्ते बड़ी जोरां ते चल रही है और खास करके प्रधानमंत्री की अगर जित यानी अगर BJP इलेक्शन 2024 का जित भी जाती है तद भी 2026 दे विच बतौर प्रधानमंत्री की नरेंद्र मोदी उन्हें कंटिन्यू कर पाएंगे, कारण कि उन्हां दी 75 साल की उम्र जो एक रूल BJP ने आप दे नहीं मैनू लगता कि एड्डा वड्डा असर चीज़ा करनगियां। हुण ये कहिंदे जी 75 साल तो उपर वाले नूं असीं टिकट नहीं देंदे,
ਤੁਸੀਂ 74 ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਟਿਕਟ ਦਿੱਤੀ, ਫਿਰ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਉਹ ਕੋਲੋਂ ਅਸਤੀਫਾ ਥੋੜੀ ਲਓਗੇ ਸੰਸਦ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਤੋਂ। ਸੋ ਪੀਐਮ ਦੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਲਈ ਵੀ ਉਹ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਾਣਗੇ, ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਮੁੜਨਗੇ। ਪਰ ਵੱਡੀ ਸਮੱਸਿਆ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਕਾਰਜਸ਼ੈਲੀ ਨੂੰ ਦੇਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਇਹ ਚਰਚਾ ਚੱਲਦੀ ਪਈ ਹੈ ਕਿ ਸਹਿਯੋਗੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਇਹ ਗੱਲ ਚਾਹੁਣਗੀਆਂ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ, ਸ਼ਾਹ ਹੋਰਾਂ ਦਾ ਜਾਂ ਮੋਦੀ ਹੋਰਾਂ ਦਾ, ਕਿ ਦੂਜੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਰਹਿਣ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੋੜ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਸਪਲਿਟ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਉਹ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁਣਗੇ ਕਿ ਜੇ ਹੁਣ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਨਾਰੇ ਕਰਨ ਦਾ, ਤੇ ਉਹ ਮੌਕਾ ਕੈਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਅਗਲੇ ਕਹਿਣਗੇ ਸਮਰਥਨ ਤਾਂ ਦੇਵਾਂਗੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪੀਐਮ ਬਦਲੋਗੇ, ਪੀਐਮ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਬਦਲੋਗੇ। ਦੇਖੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਗੱਲਾਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਔਰ ਜਦ ਗੱਲ ਪੀਐਮ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਹਰ ਵਿਅਕਤੀ ਦੀ ਇੱਛਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਨਿਤਿਨ ਗਡਕਰੀ ਹੋਣਾ, ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੀ ਹੋਈ ਕਿ ਜਦ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਹੋਣਾ ਰਾਜਘਾਟ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਦੀ ਸਮਾਧੀ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ ਔਰ ਸਾਰੇ ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀ ਲਾਈਨ ਲਾ ਕੇ ਝੁੱਕ ਕੇ ਮੋਦੀ ਜੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਣਾਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਨਿਤਿਨ ਗਡਕਰੀ ਉਹਨਾਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਾਲ ਅੱਖਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾਉਂਦੇ। ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਇਹ ਆਟੋਬਾਇਓਪਿਕ ਨਿਤਿਨ ਗਡਕਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਾਗਪੁਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਘ ਦੇ ਔਰ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਵੱਡੇ ਲੀਡਰਾਂ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਲਾਂਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸੰਘ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡੇ ਲੀਡਰਾਂ ਦਾ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣ ਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਘ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਲਾਂਚ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੀ ਵੀ ਕਰਤੇ ਲਾਂਚ। ਨੋਰਮਲੀ ਇਹ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਦੇ ਤਹਿਤ ਹੀ ਇਮੇਜ ਬਿਲਡਿੰਗ ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਨਿਤਿਨ ਗਡਕਰੀ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ 'ਚ। ਹੁਣ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਸੋਂ ਚੌਥ ਆਏ ਸੀਗੇ ਨਿਤਿਨ ਗਡਕਰੀ, ਸਾਡੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਮੰਗਲੇ 170 ਕਰੋੜ, ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਅਦਾ ਕਰਨਾ ਮੈਂ 200 ਨਹੀਂ ਮੰਗੂੰਗਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ 200 ਨਹੀਂ ਮੰਗੋਗੇ, ਮੈਨੇ ਦੀਏ 250। ਯਾਨੀ ਵਿਰੋਧੀ ਦਲਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੋਆਰਡੀਨੇਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਦਾ ਸਲੀਕਾ ਤਰੀਕਾ ਕੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਵਿਰੋਧੀ ਦਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਿਤਿਨ ਗਡਕਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਾਫੀ ਸ਼ੁਭ ਚਿੰਤਕ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਔਰ ਜਦ ਗੱਲ ਅਸ਼ੋਕ ਗਹਿਲੋਤ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੀ ਸ਼ੁਭ ਚਿੰਤਕ ਜਿਹੜੀ ਰਾਜੇ ਸਿੰਧੀਆ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਵਸੁੰਧਰਾ ਰਾਜੇ ਸਿੰਧੀਆ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਚਾਲ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਚਾਲ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸੰਘ ਬੜੇ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹ ਫਿਲਮ ਨੂੰ ਲਾਂਚ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਮੇਜ ਬਿਲਡਿੰਗ, ਬਾਅਦ 'ਚੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਬਤੌਰ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਬਾਅਦ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਪਰ ਤਿਆਰੀ ਉਸ ਤਰਫ ਜਾਂਦੀ ਹੋਈ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ। ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਵੀ ਰਹੇਗਾ ਕਿ ਫਿਰ ਯੋਗੀ ਆਦਿੱਤਿਆਨਾਥ ਦਾ ਕੀ ਬਣੇਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੰਘ ਨੇ ਯੋਗੀ ਆਦਿੱਤਿਆਨਾਥ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ, ਯੋਗੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੋਦੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਯੋਗੀ ਦਾ ਨੰਬਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ ਪੀਐਮ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਲਈ। ਪਰ ਯੋਗੀ ਆਦਿੱਤਿਆਨਾਥ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਯੂਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਰਜਸ਼ੀਲ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਉੱਥੇ ਆਪਣਾ ਦਮਖਮ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਇੱਧਰ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਕੇਂਦਰ 'ਚ ਆਪਣਾ ਦਮਖਮ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਇਸ ਸਭ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਨਿਤਿਨ ਗਡਕਰੀ ਨੂੰ ਕੀ ਯੋਗੀ ਮੋਦੀ ਜਾਂ ਫਿਰ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਅੱਗੇ ਆਉਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਵੀ ਦੇਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਵਾਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਨੇ। ਇਹ ਉਹੀ ਨਿਤਿਨ ਗਡਕਰੀ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸੰਸਦੀ ਕਮੇਟੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ, ਸ਼ਿਵਰਾਜ ਚੌਹਾਨ ਨੂੰ ਅਤੇ ਨਿਤਿਨ ਗਡਕਰੀ ਨੂੰ। ਅਤੇ ਜੇ ਕੱਦ ਵੱਡਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਗਨੋਰ ਕਰਦਾ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਵੱਡਾ ਹੋਣ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ? ਇਹ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਸਵਾਲ ਰਹੇਗਾ। ਫਿਲਹਾਲ ਦੇਖਣਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਹੁਣ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਮੁੱਕਦੀਆਂ ਨੇ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਉਦੋਂ ਬਣੇਗਾ ਕੋਈ ਵੀ ਜਦੋਂ ਉਹਦੀ ਪਾਰਟੀ ਬਹੁਮਤ ਲੈਗੀ, ਉਹ ਚਾਹੇ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰਾਂ ਦਾ ਗੱਠਜੋੜ ਇੰਡੀਆ ਬਲੋਕ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਚਾਹੇ NDA ਬਲੋਕ ਹੋਵੇ, NDA ਦਾ ਧੜਾ ਹੋਵੇ, ਬਹੁਮਤ ਮਿਲੇਗਾ ਤਾਂ PM ਬਣਨਗੇ। ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਕਿ ਜੇ ਭਾਜਪਾ ਨੂੰ ਬਹੁਮਤ ਨਾ ਮਿਲਿਆ, NDA ਨੂੰ ਬਹੁਮਤ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਕੀ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਬਣ ਪਾਉਣਗੇ? ਉੱਥੇ ਦਾ ਉੱਥੇ ਖੜਾ ਆ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਾਨੂੰ 24 ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਨਤੀਜਿਆਂ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪਏਗਾ। ਫਿਲਹਾਲ ਇਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਜਸਵੀਰ ਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ TV ਪੰਜਾਬ।